नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं टेक्निकल सीवी के। आज हम आपको बताएंगे एक ऐप के बारे में। ZZ नाम का ऐप है, उसमें आपको वॉलपेपर्स मिलती हैं, रिंगटोन्स मिलती हैं। आइए देखते हैं आपके सिस्टम में इसको डाउनलोड कैसे करें। पहले प्ले स्टोर खोलिए। मैं आपको इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो यहाँ पर ZZ ZG ये आ दिया गया। जाता है, रिंगटोन्स एंड तो वॉलपेपर्स। मैंने अपने में मोबाइल में ये डाउनलोड करके रखा है, तो आप इसको ओपन कर लें यहाँ से। यहाँ पर देखिए वॉलपेपर्स मिल जाते हैं, आपको रिंगटोन्स मिल जाती है। वॉलपेपर्स किस टाइप से, ये सब देखिए वगैरह। फिर कैरेक्टरिस्टिक्स में जा सकते हैं आप। अब यहाँ पर बॉलीवुड में जा सकते हैं। बॉलीवुड आपके फेमस सुपर हीरोज़ वो सब आपको मिल जाएंगे यहाँ पे। रिंगटोन्स जो भी यहाँ लेटेस्ट सॉन्ग्स ये मिलता देखिए है। दोस्तों, आईफोन की रिंगटोन है यहाँ पर। ये देखिए, अपन प्ले करेंगे इसको। प्ले तो साहब वो नेट तो जियो वाला तो इतना धीरे देता है, क्या करें। ये देखिए दोस्तों, एप्पल की रिंगटोन। इसको आप अपने सिस्टम में कैसे डालें हम ये बता देते हैं। तो बीच वाली बटन दबाइए, तो और यहाँ यहाँ पर से ये आपको करना है, सेट रिंगटोन। तो यहाँ पर एक मैसेज आएगा, रिंगटोन अपलोड। तो वो उसको आप अपलोड कर लें और आपके सिस्टम में वो रिंगटोन डल जाएगी। लेकिन ये आईफोन की रिंगटोन है दोस्तों। आप आईफोन तो 1 लाख का आता है अब। और आप वॉलपेपर अपने मोबाइल में कैसे डालें, ऐसे सेम ही है पूरा। आप सबसे पहले जय खोलिए, ये गणेश भगवान आने वाले हैं ना दोस्तों। इसको यहाँ पर सेट वॉलपेपर में करिए। ये लोडिंग हो रही है थोड़ा सा, या बहुत ही ज़्यादा लोडिंग हो रही है यहाँ पे। ये देखिए दोस्तों, कितने प्यारे गणेश जी हैं। देखिए दोस्तों, और है सेट। ये देखिए दोस्तों, ये बता दिए वॉलपेपर अपलोड। ठीक है, आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो आप लाइक एंड शेयर कमेंट करें, और सब्सक्राइब करें करिए हमारे हमारे चैनल चैनल को। को। थैंक यू।